बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहराज मलिक। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने जा रहा हूं फैसलाबाद में मौजूद पालतू जानवरों और परिंदों की सबसे बड़ी मार्केट, जहां पे तोते, बिल्लियां, कबूतर और बहुत ही नायाब किस्म के जानवर जो घरों में पाले जाते हैं उनकी मार्केट दिखाने जा रहा हूँ। ये मार्केट फैसलाबाद में मशहूर जंग बाज़ार के अंदर और जामिया मस्जिद के बिल्कुल सामने जो है मौजूद है। मार्केट के अंदर जो है वो तमाम तरह के पालतू जानवर जो घरों में रखे जाते हैं बहुत ही खूबसूरत और नायाब किस्म के मौजूद हैं, जिसमें बिल्लियाँ, तोते, कबूतर, मछलियाँ और बहुत सारी किस्म के जो है वो परिंदे हैं मौजूद हैं। यहाँ पे आपको परिंदों की खुराक और इनकी बारे में इनके घरों में रखने के लिए परिंदों को, जानवरों को पिंजरे भी दस्तयाब होते हैं।